हल्दी दूध की जो रियल ट्रेडिशनल रेसिपी है कई घरों से निकल चुकी है। वार्म मिल्क बेस है, जो हल्दी है वो मेन इंग्रेडिएंट है। हम तीसरे जो लोग भूल चुके हैं, जो ब्लैक पेपर पाउडर एक कैटलिस्ट का काम कर, थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, दालचीनी और मैं सूंठ भी बोल, ड्राई जिंजर पाउडर, तीन चीज पड़नी चाहिए थोड़ी थोड़ी मात्रा में। सिनेमन और सूंठ पाउडर आपके डाइजेशन, ओवरऑल डाइजेशन, घी तो होना ही चाहिए, घी एक्ट्स लाइक अ कैरियर। इतनी चीजें पड़ती है दूध में, तब भी वो गोल्डन दूध बोला जाता है।